Hello guys, welcome back to my channel. Hope you're having an amazing day. तो गाइस आज हम फिर से आ चुके हैं यहाँ पे नॉर्थ पोल बीच पे और आज का मौसम भी ठीक है, बारिश का भी मौसम अभी है नहीं, पर फोरकास्ट से बोला है कि बाद में बारिश स्टार्ट होएगी। तो अभी मौसम ठंडा होने लग रहा है और अपने ग्लव्स आना भूल गया। मम्मी ने बोलता है ग्लव्स लेके आऊँ साथ में अपने, और मेरे वहाँ से बिल्कुल निकल गया था, ग्लव्स भी लेके आऊँ साथ में। मैं मेरे ग्लव्स भी लेके आए, मम्मी जवाब नहीं दे रही हैं, मम्मी जवाब क्यों नहीं दे रही हैं पता नहीं। तो अभी का ये प्रोग्राम है कि भी हम वॉक करेंगे यहाँ पर। अभी कि लास्ट में जब मैं आया था यहाँ पर तब लॉकडाउन के टाइम में आया था, तो देखने में लग रहा है कि रात को सारा जो पानी है यहाँ तक आ रखा था कि सारा देखने बिल्कुल वेट हो रखा है यहाँ पर। तो मम्मी ने बोला है कि देखेंगे थोड़ा आगे वॉक करके, और आधा अगर गीला हो रखा है तो हम वापस आ जाएंगे, फिर हम कहीं और जाएंगे वॉक करने के लिए। पर चलने बहुत पीसफुल लग रहा है, यहाँ पे ज़्यादा लोग हैं नहीं। और पीछे तो वेव्स भी हो रही हैं, बहुत हाई वेव्स हैं पीछे ही है। मेरे ख्याल से आज का अच्छा मौसम नहीं होगा बाहर शिप पे जाने का, सारे लोग सी सिक हो रहेंगे उस पर। आप जाना चाहो मैं ऐसे वेदर में क्लास से जब हम गए थे तो बिल्कुल शिप जो थी बिल्कुल सीधा लगा था, ऊपर 90 डिग्री पर जा रही है, इसकी नीचे लैंड कर रही है। तो हम इंग्लैंड जाते उस टाइम पे, तो एक तो वो था वो बैड वेदर था ज़्यादा उस टाइम पे, कि हमें जाना था स्टैंड लाइन के साथ ट्रैवल करके, तो उन्होंने साइड में जो शिप्स से कैंसिल कर दी थी। फिर हमको हमें सेंड करी थे वहाँ पे आइरिश फेरीज़ पे, तो हमने आइरिश फेरीज़ पे गए थे। तो बहुत ही एडवेंचरस जर्नी थी वो। A few moments later. तो क्या अभी हमने अपना प्लान चेंज कर लिया यहाँ पर, और विंडी बहुत ज़्यादा रखा है यहाँ पर। तो प्लान ये है कि हम जाएंगे सेंट एन्स पार्क वॉक करने के लिए, कि ज़्यादा विंडी नहीं होगा, और होपफुली मैं ड्रोन भी उड़ा सकता हूँ वहाँ पे। मैं होपफुली ज़्यादा विंडी नहीं है उस साइड पे, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा विंडी रखा है। बोलूँगा विंड की स्पीड जो होगी रफली 60-70 km/h की स्पीड पे। तो इसलिए प्लान यही है। तो अभी यहाँ पे वॉक नहीं करेंगे, सीधे जाएंगे सेंट एन्स पार्क और वहाँ जाके वॉक करेंगे। और गाइस यहाँ पे गवर्नमेंट ने ये लगा दी यहाँ पे ये वर्ल्ड फील्ड बॉलार्ड्स। इसको इस तरीके से इसलिए बना दिए गए यहाँ पे फुटपाथ को, कोरोना वायरस की वजह से, कि अब ज़्यादातर लोग हैं जो वॉक कर रहे हैं और बहुत ही कम लोग हैं जो अपने व्हीकल्स इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसलिए ज़्यादातर वो पेडेस्ट्रियंस को सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने के लिए इस तरीके से यहाँ पर बॉलार्ड्स बना के। तो क्या मैं आ चुका सेंट एन्स पार्क में, और साथ में मैं ड्रोन भी लिया कि यहाँ पे ज़्यादा विंडी नहीं है इस साइड पे, तो होपफुली थोड़े से ड्रोन शॉट्स भी आ जाएंगे। और गाइस यहाँ पे जो ट्री भी है ये तो ज़्यादा पुराना ट्री है यहाँ पे, ये किस सारी रूट्स हैं इसकी, ये बाहर तक निकल रही हैं। और सारी ट्रीज हैं यहाँ पर ही है,
लगता है बहुत साल पुराने होंगे, लगूंगा 100-150 साल पुराने या 200 साल पुराने। और हम निकलते जा रहे हैं यहाँ पे छोटी जगह से, छोटी केव सी है ये। हम निकल गए इस केव में से। यहाँ बहुत ही लंबी केव थी है, पर छोटा सा ब्रिज था वो। तो मैं ज़्यादा शॉट्स ले नहीं ड्रोन के, क्योंकि अभी हवा बहुत ज़्यादा हो रखी है और ड्रोन सिग्नल देने लगे कि हाई विंड वेलोसिटी, तो लैंड ASAP। तो जल्दी लैंड करना पड़ा फिर मेरे को। तो इसको भी हमने पैक कर लिया सब सामान को, और हम कंटिन्यू करेंगे अपनी ब्लॉगिंग। तो गाइस ये फेरी ट्री, और इसका मेंशन हर आइरिश फोकलोर में हो रखा होगा। एक मिथ है इसके पीछे कि मैं अपना ट्री नाम कर लेता हूँ पहले, और एक पीछे मिथ भी है इस ट्री के बारे में कि ये डोर ओपन होता है इसके अंदर से, जो कि आपको एक अदर वर्ल्ड में ले जाएगा आपको। तो इस तरीके से है वो, बस एक मिथ है ये, किसी ने एक्चुअली कभी ट्राई नहीं किया है, पर मैं ज़रूर ट्राई करना चाहूँगा। और इसमें ये भी चीज़ है कि वहाँ पे जो फेरीज़ हैं, ज़्यादा रात के टाइम यहाँ फेरीज़ भी देखने को मिलती हैं, जो कि आज तक किसी ने नहीं देखी हैं। तो अभी हम आ गए यहाँ पे रोज़ गार्डन में, यहाँ पे वॉक करने के लिए। हमने रेकमेंड किया कि मैं इस पार्ट में, वैसे मैं कभी आया नहीं इस पार्ट में, जो पार्क का ज़्यादा पार्ट है सेंट एंस का। तो यहाँ पे सारे रोज़ेज़ हैं और हर साल यहाँ पर रोज़ फेस्टिवल होता है, लेकिन इस कोरोना वायरस की वजह से इस साल नहीं हो पाया वो फेस्टिवल, पर होपफुली अगले साल फिर से होगा यार फेस्टिवल। तो यहाँ पे प्रिपेयर कर रहे हैं कि यहाँ पे न्यू सीड्स यहाँ पे प्लांट करेंगे। सो यहाँ पे पीच कलर का जो फ्लावर है ये मेरे ख्याल से लास्ट फ्लावर बचा है यहाँ पे, ये पीच कलर का। तो अभी ज़्यादातर देखने को मिल नहीं रही यहाँ पे ज़्यादा रोज़ जो हैं, रोज़ फ्लावर्स जो हैं ये, क्योंकि अभी ऑटम का टाइम स्टार्ट हो चुका है, तो सारी पतझड़ होने लग गई है। तो जिस तरीके से हम देख सकते हैं, हम बस थोड़े से देख सकते हैं रोजेज़ जो हैं यहाँ पे, रेड और येलो, ज़्यादातर मैक्सिमम पिंक कलर के हैं यहाँ पर। वैसे अगर समर टाइम में आएंगे यहाँ पर तो जो रोज़ होते हैं येलो कलर के रोज़ भी देखने को मिलते हैं। और आप इमेजिन करिए, और कलर्स जो हैं हर तरीके के फ्लावर्स होते हैं यहाँ पे, हर कलर के फ्लावर्स होते हैं। सर बारिश बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो गई यहाँ पे, और लगता है घर ही भागूंगा यहाँ सब मैं। So guys, thanks for watching this vlog. If you did enjoy it, don't forget to like, share and subscribe, and don't forget to press the bell icon. तो जब मैं नई वीडियो पोस्ट करूँगा, you will be the first one to watch it. So guys, until next time, goodbye, take care.